हेलो गाइस, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। हमारे पास आ गया एक पानी का मोटर, इसमें प्रेशर का तकलीफ था। हम इसको अच्छी तरीके से खोलेंगे और प्रेशर चेक करेंगे। फिलहाल हमारा ये इम्पीलर खराब हो चुका है। हम हमारे मोटर का ऑयल सील खराब हो गया, ऑयल सील सही से निकाल के और बैठा देंगे। उसके बाद इसका लॉक भी सही तरीके से लगा लेंगे, अच्छी तरीके से फिट करेंगे। तो इम्पीलर को सही तरीके से इसमें बैठा लेंगे ताकि हमारा सही तरीके से फिटिंग हो जाए। फिर साइड से सोलेशन लगा लेंगे ताकि लीकेज का प्रॉब्लम ना हो। सही तरीके से मोटर फिट करेंगे। फिट करने के समय नट बोल्ट पर ध्यान देंगे। फाइनली मेरा मोटर तैयार हो चुका है। देखो प्रेशर भी एकदम मसाला मस्त आ चुका है प्रेशर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।